સર્વે વૈષ્ણવને જય શ્રી ગોપાલ પુષ્ટિ સંહિતા ગ્રંથ ભાગ એક પાના નંબર બસો એકસઠ પરનો પ્રસંગ છે તેલ તિલકનો ભાવ સ્વરૂપ અને લીલા ભાવના બોલશે ત્યારે રાજા વિભાજી તથા પૃથ્વીરાજે આપશ્રીને મનોહાર વિનંતી કરતા પૂછ્યું કે જે રાજ તેલ તિલકની ભાવ ભાવના ને સ્વરૂપ ભાવના લીલા ભાવના એ જાણવાની ઈચ્છા છે તો કૃપા ખીજે तो सेवक जन कृतार्थ था और दृढ़ता विशेष हो तब श्री जी अति मुस्काए अरु कहन लगे विभाग तुम्हारो प्रश्न है तब श्री जी बैठक में विराज के सब सेवक समाज को सावधान कियो अरु कहन लगे कि हमारी सेवक सृष्टि को हमने या प्रणाली का सुलीला प्रकार प्रकट करके या के भाव को शोधन कियो है निश्चय जानना या सु हमारे सब सेवक जन दृढ़ता वारे भय है या को भाव अरुभावना सो कहत हो सो तो अलौकिक अंतरंग जुद को निज धाम की लीला को प्रकार है सो श्री स्वामिनी जी और श्री यमुना जी के अंतरंग गुढ़ रस रूप भाव को प्रकार है सो स्वामिनी जी और यमुना जी में नित्य सिद्ध है या भाव बिनु रासादिक लीला नाही हुई तासो और भाव अधिक नाही है જો ગોપીજનને પાયો પુષ્ટિ પ્રેમ લક્ષણા ભક્તિ ભાવ પ્રકાર સુવે સુ યા ભાવ ગોપ્ય હૈ શું જાનત ના અબ હમને પ્રગટ કર કે હમરે સેવકજન કો દેખાયો હૈ અ ભાવ હમને હમારી ઈચ્છા સુ પ્રદાન કર્યો સુ ભાવ ભાવના નિધિ સ્વરૂપ સમજ જતન કરનો યાસુ કોઈ અધિક રીતિ લીલા રસ મેં નહીં હૈ શોત એસે કહી કે શ્રીજી એક શ્લોક પઢે તે લખ્યો છે कला शिंगारकलामध्य भवेत, स्वामिनी च प्रेम प्राप्त वेणी तैल समात च प्रेम प्या तैलपुष्टी रस भेक्यता वैष्णव कुर्या कुर्यात पाणाय रस पश्चमाला चवैतभाव दृश्यता मध्यम च लौकिकगतीवर्जित तब श्रीजी ने श्री सु कही जो सब युग में वचन पायो और वो आगे के युग सु चल आए या युग में निस्तार करवे को समय आयो जो जीव को अपने स्वरूप को ज्ञान कराए के लीला की प्राप्ति कराए कराएवे को अवसर है और युग में निस्तार नहीं या कली में निस्तार हो गो सब युग को फल या कवि कली में फलित भयो है जो सेवा में सज्जा भोग श्रृंगार को अधिकार दियो या प्रकार लीला को प्रकट करके दिखायो है चाहे सो अंगीकार हो या बिनु अंगीकार नहीं भाव प्रधान है सो जीव अपनो सर्वस्व समर्पण करके रहियो आवे और सर्वात्म भाव को पावे दीनता को पावे अनन्यता को पावे ऐसी कृपा और जुग में नाही भय जो यह युग में ये प्राकट्य प्रकार की विशिष्ट लीला में भयी है जो विभा अब तो लीला के जीव के भाव को शोधन और स्वरूप को शोधन करवे को समो आयो है जीव को अपने स्वरूप ज्ञान बिना लीला की प्राप्ति कहाँ से हो जो लीला को जीव है ताको लीला को अनुसंधान जब हो तब प्राप्त हो है। जो ताको दृष्टांत तुम देखो पतंग दीपक लोभी है की टेक देखो मेघ मयूर को स्नेह देखो बापैया को रटन देखो भ्रमर को रस देखो जो अपने स्वरूप को ज्ञान या जीव में है तासु ताकि आसक्ति या पदार्थ में है तुम सब लीला को जीव हो तासु तुम्हारी आसक्ति जब हमारे स्वरूप में हो ताकु लीला को जीव समझनो, जो अपने प्रभु के वचन सो सिद्धांत अरुशास्त्र जाने अरु या बिनु काहू बात को भर ना तब तो लीला को जीव समझनो चाहिए सो तो जीव के भाव को शोधन बिनु कहाँ सो जानवे में आवे ऐसो लक्षण या भाव को जानना आगे जैसे गोपी जन के भाव को शोधन भगवान ने कियो या सु या को अपने स्वरूप को ज्ञान भयो जो नित्य सिद्धांत के युद्ध के जीव हते श्रुति रूपा के युद्ध के जीव हते ऋषि रूपा के युद्ध के जीव हते ताको वर दिए हतो સો પાલન કરવે કે લીએ વેણુનાદ પ્રથમ કરકે બોલાય જો વેણુનાદ આજ્ઞપ સમજો જો વેણુનાદ સુનત તત્કાલ અર્ધરાત્રિ મેં ગૃહ પરિવારજન કો ત્યાગ કરકે કે ગોપીજન વન મેં આય કે ભગવાન કે સામને ઠાડી ભઈ એટલે કે ગોપીઓ પોતાનું ઘર પરિવાર સમય બધું જ ભૂલી જાય છે અને ભગવાનની સામે અડધી રાતે પણ પહોંચી જાય છે વેણુનાથ સાંભળીને तब भगवान ने या के भाव को शोधन करने के लिए याको कछु उपदेश दियो। जो तुम अर्धरात्रि को पति पतिपुत्राधिक को त्याग कर वन में क्यों चले आई ये पतिव्रता को धर्म तुम्हारो नाई है या प्रकार या के भाव को शोधन करवे को वचन कहियो। भगवान के मर्म वचन को गोपीजन ने जान लियो तब उनको ज्ञान स्वरूप ज्ञान अपने स्वरूप को भयो तब बोली तब गोपीजन सर्व मिलके भगवान को कहन लगे तब गद गद कंठ सु बहुत दिन भाव सु कहे जो प्राणनाथ अब हमारे लिए सब कुछ तुम ही हो हमारे और धर्म की कहाँ परवाह है हम तुम बिनु कुछ जाने ना हम तो सब लौकिक विषय की आसक्ति को त्याग के आपके चरण कमल में आई हूँ अब दूसरी बात तुम जानो हम तो रास रमण आपके संग करवे को आए हैं यही मनोरथ हमारो है आप पूर्ण करो ऐसी निसाधन दशा गोपीजन को प्राप्त भई तब भगवान उनके भाव को शोधन भयो देख के या सुरास करवे की योग्यता पाई है ऐसो जान के तब रासादिक लीला को सुख दियो परितृप्ति नाहीं भई और के सुख के लिए अधिक इच्छा रही ता ता को वचन दे के विदा किए फिर या को अभिलाषा रही सो पूण करवे को अब समो आयो સો અખંડ લીલા કો દાન કર કે ભૂતલ મે જીવ કો હમારો સ્વરૂપ દાન અરૂ જીવ કો આપણે સ્વરૂપ કો જ્ઞાન હોયગો તબ યાકુલીલા કી પ્રાપ્તિ સત્વર હોયગી તબ નિાર નિશ્ચય ભયો જાન નો ફેર યા જીવ કો ભૂતલ મેં અવતરણ ના હોયગો મૂલ સ્વરૂપ કો પ્રાપ્ત હોયગો ये प्रकार सब श्री स्वामीनी जी और श्री यमुना जी के अंतरंग भाव रस रूप है सो तो निज धाम में स्वरूप लीला के प्रकार में हमने वचन सो अब भूतल में प्रकट कियो है सो तो ताके हाथ है निज धाम में निज अंतरंग जीव को या रीति सो अंगीकार हो है। जो स्वामीनी जी को भाव जीव के हृदय में आवे सो भाव को दान श्री स्वामीनी जी अपने निज अंगीकृत जीव को प्रदान करत है सो प्रकार स्वामिनी जी जैसे करत है सो प्रकार जीव अपने भाव भावना सु करे तब श्री स्वामी जी या जीव पे बहुत प्रसन्न होरुषि यमुना जी को स्वभाव परमोदार है सो लीला की प्राप्ति में या की कृपा दृष्टि मुख्य चाहिए या बिनु श्री स्वामिनी जी छोहे नाही सो तो निज धाम की रस रूप लीलात्मक भाव भावना को प्रकार है काहू को जानवे में नही आवे जब तादर्शी भगवती की कृपा संग सो समझ पड़ेगी सो तेल तिलक सुपरम सौभाग्य मद को पावे या रीति सु जीव के स्वरूप को भाव को शोधन हो ताके लीला को अधिकार सर्वदा हो जो हमने पहले आज्ञा करके दिखाओ जो जीव को पहले तेल ग्रहण करने के लिए सावधान करना सो तो जीव के भाव को शोधन को प्रकार बतायो जीव जाने जो मैं ऐसो अनिन अरु दृढ़ता वारो हूँ पतिव्रत धर्म की टेक मुझ में है मैंने या स्वरूप को अनन्य शरण दान पायो है ऐसे मन में भाव आवे तब आए कि तेल अपने कर सुग्रहण करे तब उनको सखी गण को भाव प्रदान दिनता बाढ़े सो तो आज्ञा वेणुनाद समान भई सबको मिलाप करवे की सो तो भाव को शोधन करवे की जान तेल श्री स्वामिनी जी को अति प्रिय है सो सोल श्रृंगार में मुख्य है और श्रृंगार की सुंदरता को बढ़ावे है सो स्वामिनी जी पतिव्रता है ताथे श्री स्वामिनी जी अपनी सखी गण के पास अपनी वेणी में फुलेल तेल समरावे है लीला प्रकार में सब पदार्थ अलौकिक स्वरूपात्मक है जो सुगंधी फुलेल सो तो हमारा अरुष स्वामिनी जी के परस्पर स्नेह को स्वरूप है અરુ ફુલેલ મે જો સોડમ ફેલે હૈ સો તો શ્રી સ્વામિની જી અરૂ યમુના જી કે હૃદય કમલના સ્નેહાત્મિક ભાવની સોડમ રૂપ હૈ અરુ દો કે ભાવરૂપ સચીકણ હૈ જોલ કે પાત્ર હૈ સો તો શ્રી સ્વામિની કે દુતિ સ્વરૂપા હૈ અ સ્વામિની જી આપણી દુતિ અતિ પ્રેમ ધરત હૈ તેલ સો તો પુષ્ટિ રસ હૈ સુગંધ પુષ્ટિ રસ रस की प्राप्ति जब जीव को हो तब या को सर्वात्म भाव को दान हो भाव एक्यता को एक तब अपने स्वरूप को जाने तब सखी जन के भाव को दान को है। जब तेल अपने कर सु ग्रहण करे तब या के स्वरूप को ज्ञान हो मैं श्री स्वामी जी के जुथ की सखी हो श्री यमुना जी के जुथ की सखी जन हूँ ऐसो भाव या जीव में प्रकट हो फिर माला जो है सो तो श्री स्वामिनी जी और श्री यमुना जी के भावात्मक स्वरूप है ताकि वेणी में तेल समरावे लगावे तब द्वैत भाव जो है सो नष्ट होए है जब भगवती के स्वरूप में अपने प्रभु को दर्शन होए तब या को लौकिक भाव अरु या की रीति सो सब नष्ट होए है जो महामहोत्सव मंडप महाराज को स्वरूप है या में रमण करवे की योग्यता को प्राप्त करे है सो को में आवे, फेर सदा रहियो तापर श्री जी अरुषी स्वामी जी अरुषि यमुना जी सदा प्रसन्न रहते अरे जीव को अपनो करके जानते हैं फिर जीव को कहाँ न्यून्यता रहे जो विभाव और प्रसंग प्रकार सब आगे कह दियो है अब तेरी इच्छा कहाँ है શ્રીજી કે વચન સુન કે સબ સેવક શ્રીજી કો જય જય કાર્યો શ્રીજી તબ શ્રીજી આગે રાજા વિભાજીને મનોહાર વિનંતી કિ રાજા મહારાજાધિરાજ જીવ કા જાનવે વારે અરુપૂર્ણ કરવે આપે કહી કે વિભાજીને कही जे राज आज की छवि ऐसी अलौकिक दिव्य दिशते है जो स्वामी सेवक एक अंग हो तो ये छब उतारे तब राजा विभाजी ने विनती सुन के श्रीजी बहुत प्रसन्न भे अरु आज्ञा देने जो भले सुखेन उतारो अरु कहो जो चित्र तुम उतारो सो तो तुम्हारो सेव्य सेवन हो तब सब सेवन में या की अधिकता रहेगी हमरे दादाजी की प्रणालिका को हम अनुसरे दादाजी ने होनहार चित्रकारी सु अपने निकटवर्ती भगवती के साथ विराज के चित्र बनवायो अरुता को सेव्य किया तासु हम आज्ञा या बात की दे थे जो हमारी बांधी भई प्रणालिका को सब सेवक समाज आगे प्रमाण मान के चलेंगे और बैठक जी को प्रमाण आज सु ये चित्र सु सिद्ध होए जो इतिहास बनेगो सदाए अविचल रहेग ऐसे बचन श्री जी के सुन के सब सेवको अति मोद बढ़ियो। तब विभाजी बड़ो चित्रकारी तो। वाने श्री जी अरुक राजगर के चित्र एक संग बनाए जैसो कस्या राजगर थाल लेके श्री जी सन्मुख ठाड़ो है वे सो श्री जी के साथ बैठक जी को प्रमाण दे के बनाये श्री जी चित्र देख के बहुत प्रसन्न भयो अरु सब सेवक जनन के अति मोद पायो अरु जय कार बोलवे लगे स्वामी सेवक एक स्वरूप भये ऐसो आनंद सब ने पायो अरु जी ने अपने सेवक की अधिकता कीनी अरु राजा पृथु ने अरु विभाजी ने विनंती के जय राज दीन दयाल ए हेम के हिंडोला हम आपको अर्पण करत है वा को अंगीकार करो राजा पृथु को अरु विभाजी को समर्पण भाव जान के तब जी या पर अति प्रसन्न कही तुम्हारे दो के भाव को अंगीकार भयो है सो तुम गोकुल पहुँचाओ ऐसो समाधान वाको कियो। फिर श्री जी ने बैठक जी में विराज के अलौकिक लीला को अपने स्वरूप में दर्शन करायो सबको अद्भुत दर्शन श्री जी के कारण स्वरूप में दर्शन करायो सब को अद्भुत दर्शन श्री जी के कारण स्वरूप को, को दिव्य भयो सबके मन में अति आनंद मोद प्रमोद बाढ़ श्री जी अपने ऐसे अनिन सेवक को भाव भावना देख के अति प्रसन्न भये और विभाजी सु कही आज हम बहुत प्रसन्न भये जैसे गोपीजन के भाव को भगवान ने शोधन कियो तैसे हमारी सेवक सृष्टि के भाव को आज शोधन भयो जानो काहु को या प्रणालिका में संदेह ना ही रहे सब को भाव भावना और अनिनता एक ही जानवे में आयो क्योंकि लीला को प्रकार ऐसो अलौकिक है सो लौकिक तर्क गोचर नहीं है ये तो श्री जी की लीला अनंत अपार असीम है सो तो जीव के विशुद्ध भाव भावना और विश्वास सुहरदा में ठहरे, वा में संदेह कहा तब विभाजी ने कही राज आपके वचन वाधुरी में संदेह कैसे रहे जाको संदेह रहे ताको बड़ो भाग्य जानिए अरु विभाजी ने महामहोत्सव ने काजे राजकोट पधारवानी विनंती की શ્રીજી ઉખરલામાં દન બિરાજ્યા પછી રાજકોટ પધારવા માટે વિજય થયા સર્વે જૂથે વિભાજીની વિનંતી સ્વીકારી રાજકોટ શ્રીજીની સાથે ભર્યાણ કીધું આ વાર્તા પ્રસંગ અહીંયા પૂર્ણ થાય છે મારી કંઈ ભૂલચૂક થતી હોય તો દાસના દાસ દાસને ક્ષમા કરશો સર્વે વૈષ્ણવને જય શ્રી ગોપાલ